Can we invite Dr. Sahaj Anand Prasad Singh Patna? Before they step on the dais, yes, of course. As I mentioned, I'm going to introduce all of them first, then we are going to invite them on the dais. Dr. Sahaj Anand Prasad Singh from Patna, an eminent surgeon and former national president of Indian Medical Association, ex-member of Medical Council of India, member of National Medical Commission, Government of India Registrar of Bihar, Council of Medical Registration, and Dr. V.C. Roy, National Awardee. He is recognized for his dedication to medical service and leadership within the medical community. Everyone, can we give him a huge, huge round of applause? So the next panelist for this discussion will be Dr. Ashutosh Sharan Motihari, a respected surgeon and president of Indian Medical Association's Motihari branch. Dr. Sharan has been recognized for his contributions to medicines with awards. He was honored with the Global Excellence Award. Two times he was awarded Visionaries of Bihar Award and Pioneers of Healthcare Award. With this, everyone, please give him a huge round of applause. Moving forward, next panelist will be Dr. Sanjay Singh Mao, UP. Dr. Singh, a renowned physician and hospital director, revived a historic hospital in Uttar Pradesh. In view of the achievements of Dr. Sanjay Singh in the field of medicine in 2022, he was awarded with IMA National President Special Appreciation Award and Pioneers in Healthcare Award. With this, can we have you, sir, on the dais with a huge round of applause. So next will be Dr. Ekika Singh Mao from Uttar Pradesh, an award-winning IVF specialist and gynecologist with more than 20 years of experience. She has performed over 10,000 high-risk deliveries and over 12,000 obstetrical and gynecological surgeries with the specialization in art and IVF. Ma'am, can we have you on the dais with a huge, huge round of applause? So last but not least, let's invite the moderator for this session. Can we have Pooja Bareya Jaiswal, Principal Correspondent, The Week Magazine, Malaya Manorama Group, on the dais with a huge round of applause. So everyone, we have our panelists, we have a moderator on the dais. Let's kickstart the first panel of today's great day with a huge round of applause. Thank you so much, and ma'am, over to you. Thank you, and welcome to the week. Namaste, and welcome everyone. As you all know, we have eminent doctors here on the panel. And today, the theme for today is health and wellness, the way forward. Accordingly, we will have a session that will give you insights and expertise into how we can really move forward with good health and well-being. So let's start the panel discussion. All right. We will begin with a very important aspect. What is the definition of good health, you know? Because you all have been working in your own specialties, especially in smaller towns and cities. Tell us, what does good health mean to you? What does good health mean to you in your own area of specialization? Let's start with you, sir. Thank you, madam. Sabko namaskar, dhanyawad. गुड हेल्थ का जैसे एक जो WHO की डिफिनेशन है कि एक सोशल मेंटल फिजिकल वेलबींग एंड नॉट ए मतलब एब्सेंस ऑफ डिजीज या इन्फर्मिटी, तो एक कोई भी व्यक्ति जिसको फिजिकल सोशल मेंटल हेल्थ बींग हो उसको एक अच्छा स्वास्थ्य बोला जाता है और उसको स्पिरिचुअलिज्म को भी जोड़ लिया गया है। लेकिन हमें लगता है कि इसकी एक डिफिनेशन है, लेकिन अगर आप जाएँ और देखें, हम लोग जैसे जिस जगह मऊ से हम लोग काम करते हैं तो हेल्थ के बारे में अवेयरनेस की बहुत कमी है लोगों को, और लोगों को पता नहीं है कि हेल्थ क्या है या अपने को कैसे फिट रखें, अपने को खान पीन कैसे रखें। तो ये हम लोग, क्योंकि हो सकता है एजुकेशन, हम लोग का जो एजुकेशन भी बहुत अच्छा नहीं है और हेल्थ के प्रति हम लोग बहुत जागरूक नहीं है, और खासकर रूरल एरिया में हम लोग देखते हैं जब हम काम करते हैं, जैसे हमें पूर्वांचल में, बिहार में, ईस्टर्न यूपी में हम देखते हैं कि हेल्थ के प्रति एक तो कोई अवेयरनेस नहीं है। अगर किसी से कहा जाए कि आप अपने को कैसे फिट रखेंगे, कैसे अपने आप को डाइट कैसे कंट्रोल करेंगे, फिजिकल फिटनेस कैसे रखेंगे, तो लोगों को बहुत नॉलेज नहीं है। तो मुझे लगता है इसकी बहुत ज़रूरत है और हम लोगों को अवेयर करने की ज़रूरत है
कि आप तो क्या खाएं, कैसे रहें, कैसे अपने आप को फिट रखें, कितना अपने फिटनेस पे एक घंटा अपने आप को दें। क्योंकि बहुत लोग, अगर हम लोग देखते हैं जो हेल्थ कैंप लगाते हैं, किसी को डायबिटीज 400 500 है, उसको पता ही नहीं रहता, उसको लगता कि नहीं हम साहब डायबिटीज की दवा नहीं लेंगे, अगर डायबिटीज की दवा लेंगे तो मुझे आदत सी पड़ जाएगी। तो एक नॉलेज और उसको कैसे कंटिन्यू करना है हेल्थ के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। और उसको हमें लगता है कि हम लोग जैसे अगर हम लोग अवेयरनेस कैंप लगाएं, तो उनको फ्री हेल्थ चेकअप कैंप कराएं, तो इससे हेल्थ के बारे में लोग काफ़ी अवेयर होंगे और अपने आप को फिटनेस रखने में अब उनको ये फायदा पहुँच जाएगा। जो कहा बिल्कुल सही कहा है, अवेयरनेस बहुत जरूरी है, खासकर रूरल एरिया में खान पान का कोई है नहीं, जो पाए खाए जा रहे हैं सोए जा रहे हैं, इससे होता क्या है बहुत डिजीज ज़्यादा होता है। और यहाँ भी डायबिटीज पेशेंट है, दो तीन आम खा लिया, अरे क्या वो दो रसगुल्ला और खा लेंगे, इस तरह से अपने आप को बर्बाद करने का लोग करते ठीक से। अवेयरनेस के लिए खास कर हम लोग सर्जिकल प्रॉब्लम है, और जो आदमी काफ़ी फैटी होता है पेशेंट, उनको हार्डियोग्राफी करना है, हमें फंसा हुआ आ गया है, तो हम लोग सर्जन को काफ़ी दिक्कत होती है करने में। पेशेंट डायबिटिक होता है, डायबिटिक उसको जब तक नहीं कंट्रोल होगा, लेकिन इमरजेंसी में तो करना ही पड़ता है। तो हेल्थ को ठीक रखने के लिए सबसे जरूरी है कि अवेयरनेस, अपने घर में भी रूटीन बना के चलना होगा, मॉर्निंग वॉक सबसे जरूरी है। तो शायद डॉक्टर लोग भी हम लोग बहुत कम करते हैं, हमारे छोटे भाई भी नहीं करता, शायद हम भी कम ही करते हैं। प्रैक्टिस इतना अच्छा है, दिन रात सर्जरी किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। दिनेश जी हमारे ओटी में आकर बैठ जाते हैं, 5 ऑपरेशन कर लिया, 7 ऑपरेशन कर लिया, 9 ऑपरेशन कर लिया, लेकिन हेल्थ पर ध्यान नहीं देते हैं जो उचित नहीं है। हम सबको डायबिटीज़ को ठीक रखना है। आज हमारा 80% पॉपुलेशन डायबिटीज से सफर कर रहा है, और इंडिया हमारा राजधानी बन गया है, कैपिटल बन गया डायबिटीज़ का। इसको ठीक रखने के लिए खान पान बहुत ज़रूरी है। डिजीज का तो जब डिजीज हो गया है तो आपका उसका छुटकारा कर सकते हैं। इससे दिग्गज हमारे हैं, हमारे भाई साहब बहुत बड़े फिजिशियन है, और देखिए कितना अच्छा है। हेल्थ का मत वही होता है, और बहुत लोग ऐसे हैं जिनका हेल्दी लुक नहीं है। हमारे एरन के मालिक देखिए कितना स्मार्ट लगते हैं, पता नहीं इनको उम्र पता ही नहीं कहता क्या उम्र के आदमी लगते हैं। तो जो लोग बहुत केयरफुल होता है, हाँ बच्चों के साथ रहते हैं, बच्चों के करियर पर ध्यान देते हैं, यह बहुत बड़ी बात है। तो ऑल टुगेदर हेल्थ सब्जेक्ट है, हेल्थ सब्जेक्ट में प्रिकॉशन लेने रही है कि हर जो शहर में हों या देहात में हों, उनका खान पान पर ध्यान दें। और हमारे देखिए सुशांत है जी, कितना बढ़िया प्रोफेसर बैठे, कितना बढ़िया है। तो इस तरह का लोग सिर्फ बॉडी में हल्का फुल्का लिया, हमारे यहाँ एक मित्र बैठे हैं जो सवेरे 5 अंडे का पोज खाते हैं, सुखी रहना तो आपको रूटीन बनाना होगा। हमारे दिनेश आनंद के जैसा मॉर्निंग वॉक करते हैं। और एक बात और, मजाक नहीं समझिएगा, जिनकी अच्छी पत्नी होती है उनका ऐसे उठी करता है। दिनेश आनंद जी कितने सुखी हैं, और हम उसमें से एक दुखिया था। पत्नी बहुत पूजा करती हैं, पूजा किए जा रही है, बरकत अर्जुन खाए कि नहीं खाए, अधिक गलती से मॉर्निंग वॉक निकल के दिक्कत निकल गए, देर हो गई, दिक्कत देर हो गई, रात में आप किनके साथ गाड़ी में थे तो पता चला 2 लेडी के सर गाड़ी में थे, भैया तो कोई लेडी नहीं हमारे गाड़ी में है। तो कहने के हर हम अपने पर नहीं करें, हम लोगों को हमारे गोयल सर का बड़ा आदमी है, इतना लोग साथ रहते हैं, लेकिन इनके साथ बिना फ्यूल स्टाफ पर नहीं घूमते।
कहते हैं कि जो सुखी रहना है तो आपको मदद लेना है, और सबसे हेल्थ का सबसे बड़ा वो खुश रहना है। यदि फैमिली में आप सुखी हैं आपको डायबिटीज हाइपरटेंशन नहीं होगा, फैमिली में प्रॉब्लम है आपको सब कुछ हो जाएगा। नंबर वन। नंबर टू दवा है कि आप थोड़ा घूमना पड़ेगा, आधे घंटा सप्ताह में 3 दिन भी आदमी घूमते हैं आप अच्छी रहेगा। मेंटल हेल्थ इज आल्सो इम्पोर्टेंट भैया। मेंटल हेल्थ के लिए मैडम आपको खुश रहना पड़ेगा, आप खुश नहीं रहती हैं तो बात मुश्किल है। आप यहाँ हैं सोच रहे हैं कि 3 बार मेरा फोन को फोन आ चुका है, कब आइएगा, कहाँ आइएगा, कैसे आइएगा, तो उस तरह का डिस्टर्बेंस रहिएगा। हम पहले बहुत खुश रहते थे, जब तक बहुत खुश रहते थे तब तक हम सब कुछ मिला, ऑल इंडिया प्रेजेंट बने, BC अवार्ड मिला, इस प्रोफेशन जो सबसे टॉप अवार्ड होता है भगवान ने दिया, हम किस भगवान के भक्त हैं, पहले भक्त ओम नमो भगवते वासुदेवाय करके निकलते हैं, उससे मेरा सिलेक्शन हुआ। ऑल इंडिया प्रेजेंट के लिए भी लोग बहुत मुश्किल है बनना, 7 स्टेट के लोग हमारे खिलाफ खड़े हुए थे, 7 से विड्रॉ और हमारा अनकस्टेड, हमको नहीं लग रहा था कि हम एक किसान का बेटा कैसे प्रेजेंट बने। पहले गुजरात से विड्रॉल हुआ और 100 से विड्रॉ, तो ऊपर वाला का आशीर्वाद है। आपको खुश रहना होगा, खुश रहिएगा तो आपका हेल्थ भी ठीक है, यही गुरु मंत्र कहिए जो है। धन्यवाद। Yes, doctor, we move on to you. Please tell us about what does health mean to you. Yes, yes. आप सबको चंपारण का नमस्कार। मैं नॉर्थ बिहार को बिलोंग करता हूँ और एक डॉक्टर फैमिली को बिलोंग करता हूँ। मेरे फादर डॉक्टर शंभू शरण अपनाई रहे, वो पहले MRCP थे बिहार के और अपने बैच में, और उनके उनका मैं पुत्र हूँ, और मेरे घर में सारे डॉक्टर हैं, मेरे बच्चे, मेरी वाइफ, मेरे बहू। तो मैंने देखा है कि जिस काम के लिए हम आज आए हैं और जो हमारा ऑडियंस है उसको यदि अपना एक्सपीरियंस हम नहीं बता के जाएंगे तो फिर मेरे यहाँ आने का और आप लोगों के सामने कुछ अपनी बात रखने का कोई मतलब नहीं। सर ने सही कहा है कि हेल्थ एंड वेलनेस ये दोनों दो चीज हैं। हेल्थ का मतलब जो यंग पीपुल बैठे हुए हैं उनके लिए है, हेल्थ का मतलब जिम में जाना, अपना डेल्टोइड, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स और एब्डोमिनल मसल्स का 8 packs बनाना, एंड समटाइम्स ओवर एक्सर्ट करके और ट्रेडमिल पर ही मर जाना, तो वो तो हेल्थ नहीं हुआ, दैट वाज बॉडी मेकिंग और पहलवान वो बन रहे थे। दूसरा उसका मतलब है वेलनेस, जिसकी बात मैडम पूजा ने की। तो वेलनेस के बहुत पार्ट हैं और हमारा जो मेडिसिन है जिसमें हमें पढ़ाया जाता है, अब तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स आ गए हैं, जब हम 73 में एडमिशन लिए थे उस समय एक सब्जेक्ट हुआ करता था प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन, कितना अप्रोप्रिएट नाम था। इफ यू प्रिवेंट एंड इफ यू सर्व द सोसाइटी एंड इफ यू टीच द सोसाइटी यू डोंट हैव टू हैव medicines for your health. कितना खूबसूरत वो प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन। तो इसी दोनों की बात हम लोग कर रहे हैं, लेकिन समाज में और समय के साथ इतना बदलाव आया है कि जिस समय सर और हम जब कॉल में जाते थे, मतलब पेशेंट के घर में जाके देखने, टांगा में बैठ के जाना, बैलगाड़ी में बैठ के जाना, और यदि
दरभंगा जिले के उधर के हैं तो, और हम लोग पीजी स्टूडेंट थे या हाउस जॉब कर रहे थे तो हाथी पर बैठ के जाना पड़ता था और तब भी मरीज ठीक हो जाता था, क्योंकि मरीज को लगता था कि डॉक्टर आ गया तो अब हम ठीक हो जाएंगे, डॉक्टर ने हमको ट्रीट कर दिया तो हम ठीक हो जाएंगे। अब 40 साल के बाद वो सिनेरियो बदल गया है। अब सिनेरियो बदल गया कि डॉक्टर के यहां जा रहे हैं तो पहले वो मेरा पॉकेट देखेगा, पहले मेरे इंश्योरेंस के बारे में पूछेगा, और उसके बाद हमको यदि 2 दिन का दवा देना है तो वो 10 दिन का दवा देगा और हमको लूट लेगा। ये जो बदलाव 40 साल में आया है इसने हेल्थ की भी परिभाषा बदल दी है और वेलनेस की भी परिभाषा बदल दी है। तो और हमें भूलने की आदत है, मानव का ये स्वभाव है कि यदि वो दुख को नहीं भूले, बीते हुए बातों को न भूले तो वो पागल हो जाएगा। हियर कम्स जो सर बता रहे थे, मेंटल हेल्थ, इमोशनल हेल्थ, स्ट्रेस की बात करते हैं सो, और स्पिरिचुअल हेल्थ, वो सबसे बड़ा हेल्थ है। तो लेकिन उसके भी लिए भी आपको क्या चाहिए, आपको टाइम चाहिए। विथ टाइम, विथ डिकेड्स यू मैच्योर एंड देन फ्रॉम अ मेडिकल डॉक्टर यू बिकम अ स्पिरिचुअल डॉक्टर वेर यू टीच। आप अपने मरीज को समझाते हैं, उसके बच्चों को समझाते हैं, उसके 3 बूस्ट का यदि आप इलाज कर रहे हैं तो पोता पोती को भी समझाते हैं कि दादी के साथ रहो, दादा के साथ रहोगे तो तुम्हारा दादा जल्दी नहीं मरेगा। एंड हियर यहाँ का आता है जो सर ने स्ट्रेस की परिभाषा दी, और यदि स्ट्रेस नहीं होगा तो डायबिटीज नहीं होगा, डायबिटीज नहीं होगा तो फिर हार्ट डिजीज नहीं होगा, और हार्ट डिजीज नहीं होगा तो फिर ये अंड बल जो स्टंटिंग होता है, कोरोनरी बाइपास है, बाईपास सर्जरी होता है, ये नहीं होगा। दूसरी बात एक्सरसाइज की हम लोग कर रहे थे, देयर इज नो फिक्स टाइम फॉर एक्सरसाइज कि मॉर्निंग वॉक करना है, यू कैन वॉक एनी टाइम व्हेन यू आर फ्री। आपको यदि संगीत में इंटरेस्ट है उससे सूदिंग कोई चीज नहीं होता, या किसी का स्पिरिचुअल भाषण है या उनका जो वो बैठा के आपको देते हैं अपनी 2-3-4-5 लाइनों की आपको बताते हैं जीवन की शैली, वो यदि आप सुनते रहें तो आपका टाइम कैसे पास हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा, और पता चला कि आपने 6 किलोमीटर्स की वॉकिंग कर दी। तो 6 किलोमीटर्स की वॉकिंग एक 60 साल के आदमी के लिए शायद ज्यादा है, एक 45 साल के के लिए ठीक है, और एक 70 साल के आदमी के लिए जहां हम लोग पहुंचने जा रहे हैं तो 3 किलोमीटर्स की भी वॉकिंग जरूरी है। लेकिन ये रेगुलर होना चाहिए। रेगुलर का मतलब होता है यदि पानी बरस रहा है तो आपको छाता लेकर निकलने की जरूरत नहीं है, आप अपने घर में ही वॉक कर लीजिए। और आजकल सब लोग स्मार्ट वॉच पहनते हैं, स्मार्ट दिखने के लिए स्मार्ट वॉच नहीं पहनना चाहिए, अपने को स्मार्ट बनाने के लिए, अपने शरीर को स्मार्ट बनाने के लिए, अपने आत्मा को स्मार्ट बनाने के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए, ताकि आपका परिवार स्मार्ट रह सके। आप जिंदा रहेंगे तो आपका परिवार भी स्मार्ट रहेगा। तो आप स्मार्ट वॉच पर लगा के देख लीजिए कि आपने 4000 स्टेप्स घर में ही कर दिया कि नहीं किया, नहीं हो तो किचन में ही थोड़ा काम कर दीजिए, वाइफ को हेल्प कर दीजिए। जो सर की हालत है ऑलमोस्ट वही भी, वो मेरी भी हालत है, हमारी भी वाइफ को हमारा हमसे कोई मतलब नहीं है, जबकि हमारी शादी 45 साल पहले इंटर रिलीजन मैरिज हुई थी, शी इज अ सिख और बहुत पंजाब की है, तो उनका है रूटीन की 10 बजे सो जाना है, 8 बजे खा लेना है, दैट्स वेरी गुड। आप लोग को भी वो सीखना चाहिए, वो जो जीवन शैली अपनानी चाहिए। फर्क क्या आया है पहले में और आज में? पहले टूल्स नहीं थे, अब टूल्स आ गए। पहले लोग अपना इन्वेस्टिगेशन नहीं कराते थे,
अब हर घर में एक आपको पल्स ऑक्सीमीटर मिल जाएगा और हर घर में एक आपको ग्लूकोमीटर मिल जाएगा और बीपी इंस्ट्रूमेंट तो ऑलमोस्ट हर आदमी के घर में रहता है। 10-20 का फर्क होगा बट इट वॉन्ट्स यू कि लुक आपका 3-4 रीडिंग यदि आया, एक रीडिंग देख के आप घबराना नहीं है, 3-4 रीडिंग यदि आ रहा है यू नीड टू कंसल्ट योर डॉक्टर। और यदि आप शुरू में ही समझ जाते हैं कि आपको कोई तकलीफ हो सकती है आगे चल के, तो इससे अच्छा प्रिवेंशन कुछ नहीं है कि आप अवेयर हो गए हैं। दैट इज द बेस्ट थिंग इंडिया हैज एक्सेप्टेड कि नहीं ये सब चीज रखना चाहिए। हम लोग इसको बाहर की बुराई केवल नहीं लाए हैं, हम लोग बाहर की अच्छाई भी अपने घर में देखे हैं। और एक बात और, यहाँ जितने भी आप जो बैठे हुए हैं ना, उन सबको हमारा तो हृदय से सलाम है कि आप वो दिन देख रहे हैं जो दिन बहुतों ने हमारे दोस्तों ने नहीं देखा और उनको आज हम मिस कर रहे हैं, उनको अपनी श्रद्धांजलि भी देते हैं। वो कोविड का पीरियड था और आप फिर भूल गए हैं कि कोविड के समय क्या हुआ था। तो नेचर कैन प्ले विथ यू एनी टाइम। यहां वेलनेस की बात आती, हमने सर ने हमको डांटा कि कहे के लिए तुमको डायबिटीज है, तुम जान दे रहे हो। हम सोचे, हमने कहा कि नहीं सर, हमको भगवान पर विश्वास है, हमने डे वन से काम किया कोविड के लिए, एक दिन भी बंद नहीं रखा। और सर ने हमारा फोन नंबर दे दिया आईएमए नेशनल आईएमए को, तो बिहार ही नहीं हिंदुस्तान के सब अखबार में मेरा फोन नंबर रहता था। तो 5000 से ज्यादा हमने फोन उठाया और लोगों को हमने समझाया, उनको बताया कि कब आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना है और कब नहीं एडमिट होना है, क्योंकि कोविड में ज्यादा जो दिक्कत हुई वो तीन कारण से हुई। लोग ज्यादा जान गए, लोग ज्यादा चीज अपने घर में राशन की तरह छुपा के रखने लगे, चाहे वो ऑक्सीजन हो या वो रेमडेसिविर हो या वो डोलोपार हो या कोई भी एजिथ्रल हो या हाइड्रोक्सीक्विनोलिन हो, लोगों ने दवा का मिसयूज किया। लेकिन हमने सोचा कि नहीं, यदि जो स्पिरिचुअलिटी की बात आपने की वेलनेस में, उसमें एक बात जरूर है, आप किसी भी को ऊपर वाला मान लें, जिसको आप नाम दे दें, एक ओंकार का, भगवान का, अल्लाह का, ओम का, ईश्वर का, कहीं ना कहीं तो जाके आपको किसी न किसी के सामने हताश होके गिरना तो पड़ेगा ही, वही भगवान है। या फिर जिसको आप याद करके आपके आंख से दो बूंद आंसू निकल जाए और आप तब आप फील करेंगे कि उस समय अपना बीपी देखिए तो आपका बीपी नॉर्मल रहेगा, ब्लड शुगर देखिएगा तो बिल्कुल नॉर्मल रहेगा, हार्ट अपना देखिएगा तो बिल्कुल नॉर्मल रहेगा, वो भगवान की पूजा है। तो हमने अपना हॉस्पिटल एक दिन भी बंद नहीं किया, हमने पेशेंट को खुद देखा, अपने से उसको असेस किया। और आई वॉज लकी कि हमारे यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था सिरसत कपिल अशोक उनका नाम था, पटना के भी डीएम थे, और वो बिल्कुल मास्क लगा के वार्ड में जाते थे और ही यूज्ड टू हिमसेल्फ सी कि पेशेंट जो है सो यदि कोई गरीब पेशेंट मर गया है या पेशेंट को कोई दिक्कत हो गई तो इंडिया मार्ट से कहीं कहीं से पैसा मंगा के वो बड़ी कवर मंगाते थे जिसमें कि फेस दिखता था। और हमारे डिस्ट्रिक्ट में सबसे लीस्ट कैजुअलिटी हुई और जिनकी कैजुअलिटी हुई भी उनको एक महीने के अंदर पेमेंट उन्होंने दिलवाया। तो मुझे लगता है कि वो दिन हमारे जिंदगी का बहुत बहुत खूबसूरत मेरा पल था, मेरे डॉक्टरी के जीवन का, ये 40 साल का जो डॉक्टरी का जो जीवन था वो सबसे ज़्यादा। तो हम लोग मेहनत करते हैं जब हम लोग इंटर्नशिप करते हैं, हाउस जॉब करते हैं, पीजी करते हैं तब, लेकिन इसमें उससे ज़्यादा मेहनत हम लोग करते थे। और दूसरा हुआ कि कभी कभी ऐसे लोग चले आते हैं जिनको देख के डॉक्टर को इम्पेटस मिलता है और डॉक्टर की हेल्थ को एक बूस्ट मिलता है, वो हॉर्लिक्स की तरह काम करता है डॉक्टर के लिए।
वो होता है कभी कभी आप ऐसे पेशेंट को देखते हैं। रिसेंटली हमने एक पेशेंट को देखा था कि उनकी माँ बीमार थी और उस बच्चे का अपेंडिक्स फट गया था, फिर भी वो अपनी माँ की सेवा करता रहा। सेवेंथ या एट्थ डे उसकी माँ का डेथ हो गया। दूसरे जिले से आया था वो, गोपालगंज से आगे यूपी के बॉर्डर का था, और फिर उसकी हमने सर्जरी की। और वो जब उसकी माँ का जब 9 केस का दिन आया तो बोला कि सर हमारा तो हम चाहते हैं कि मेरा शेविंग हो, दाढ़ी वाढ़ी सब बढ़ाए हुए था, तो थोड़ा कंफ्यूज भी कर गए कि बाबा तो नहीं है ये, साधु तो नहीं है। फिर हमने हजाम को बुलाया और उसकी शेविंग करवाई, और जिस दिन वो जाने लगा तो बोला कि आज मेरी माँ का श्राद्ध है, हमने श्राद्ध कर्म आज पूरा कर रहा है। तो मैंने उसके पैर को टच किया और हमने कहा कि भाई तुम्हारे ऐसा बेटा यदि हिंदुस्तान के हर घर में पैदा हो जाए तो न हेल्थ का प्रॉब्लम रहेगा, न वेलनेस की प्रॉब्लम होगी, और न कहीं भी ये जो जो फैमिली में जो रिफ्ट होता है, जो स्ट्रेस का सबसे बड़ा कारण है, वो कारण दूर हो जाएगा तो हमारा भारतवर्ष, हमारा जो ये देश है वो सुखी हो जाएगा। तो जो आपने आज जो ये कंक्लेव किया है, तो इस कंक्लेव में जो सब आए हुए हैं, आप अपने घर में कम से कम एक मैसेज जरूर लेके जाइए। यहाँ ऐसे लोग शिक्षक भी बैठे हुए हैं जो हजारों डॉक्टर बना चुके होंगे, हमारे सामने बैठे हुए हैं, और इन सबको जो गुरु होता है ना, गुरु को पहले हम लोग नमस्कार करते हैं, और ये गुरु की पूजा भी हुई है हाल में, और हम लोगों ने गुरु दक्षिणा कार्यक्रम भी किया था। तो जीवन में एक गुरु रखिए, एक आपका हीरो होना चाहिए, चाहे वो अमिताभ बच्चन क्यों नहीं हो, और उन्हें क्या क्या बीमारी है वो भी देखिए, जानिए उनके बारे में, और फिर देखिए उनका एज, और फिर देखिए उनकी वाइफ को, भारी जिटरी वाइफ है उनकी, उन्हें कितना दुख होता होगा कि वो कहां से कहां पहुंच गए, कहीं वो बर्गर तो नहीं बन गए अपने बेटा के लिए। अपनी बेटी का वो जिंदगी देखते होंगे तो उन्हें बड़ा दुख होता होगा, जब मीडिया वाले कहते होंगे कि बेटी को भी अपना दे दिए। इसलिए मैं कहता हूं कि एक गुरु रखिए जिसने जिंदगी में बहुत हार मानी हो और फिर हार से वो जीत की ओर अग्रसर हुए, और उसी तरह से डॉक्टर भी जो यहाँ बैठे हुए हैं उनके लिए तीन ही मंत्र हैं, एक तो हेल्थ, दूसरा वेलनेस समाज को देना, और तीसरा कभी हारना नहीं, रुक जाना नहीं तू कभी हार के, कांटो पे चल के मिलेंगे साहेब, वो साथी वो साथ और आई हो। Thank you very much. I think all my seniors have already really explained so well about good health. कि मेरे पास कुछ ज़्यादा बताने के लिए रहा है नहीं गया है, पर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी जो मैं फील करती हूँ being a lady. When we talk about good health, it starts with the smallest unit of our society. और वो सबसे smallest unit होती है family, एक परिवार. घर के अंदर अगर all of us, not only me as a doctor, or sir as a doctor, or anybody around us, अगर हम एक ये inculcate कर पाएं lifestyle, discipline and awareness, ये तीन चीजें अगर एक family के अंदर हम inculcate कर पाएं, so probably when we talk about good health and all the diseases which my learned doctors have spoken about, शायद वो already बहुत कम हो जाए, that is what we call prevention. We might just have all those accidental illnesses or maybe जिसे natural प्रकोप कहते हैं, जिससे maybe लोग ऊपर नहीं उठ पाते हैं. Disciplined life, early to bed, early to rise, make a person healthy, wealthy and wise, जो हमारे पुराणों में और शास्त्रों में भी लिखा हुआ है. Spiritual जिसे कहते हैं, सादा खाना खाना, 7 बजे के बाद नहीं खाना, जल्दी सोना, जल्दी उठना. And specifically me being a woman would like to talk about feelings. रूरल एरिया में एक चीज़ जो देखने में मिलती है, जो मुझे देखने में मिलती है, और उसको अगर आप कहें तो बहुत अच्छा भी कहा जा सकता है, अगर आप उसको इमोशनल वे से जुड़े और बीइंग अ फीमेल हेल्थ से जुड़े तो खराब है.
हमारे यहाँ की घर की औरतें पूरा परिवार का ध्यान रखती हैं, अपना नहीं रखती। सर ने जैसे बताया, सबको खाना खिलाना है, सबको देना है, और इनफैक्ट बेटे को दूध दे देंगी, बिटिया को नहीं देंगी, कभी कभार ये भी सुनने में आता है। तो अपना ख्याल कम रखना और दूसरों का ख्याल रखना, ये सोच के कि यही तरीका है जीने का, और इसी तरीके से आपको बड़ा समझा जाता है, तो ये गलत है। जब तक आप खुद को स्वस्थ नहीं रखेंगी, तब तक आप परिवार को स्वस्थ कैसे रखेंगी। ये वो महिलाएं हैं जो अगर प्रेग्नेंट भी होती हैं, काम करती रहती हैं, अनीमिया भी होता है, तो नहीं बताती हैं कि खर्चा लगेगा या मैं कहाँ से दवाई लेकर आऊँ या क्या करूँ। तो उनको अपनी हेल्थ को समझना बहुत बहुत ज़रूरी है। सो बीइंग अ लेडी, व्हेन यू आर हेल्थी, when you are happy, then you can keep whole of your family happy. And if your whole family is happy and they are absolutely fantabulous, उनका lifestyle ठीक है, खुश है, सही खाते हैं, सही पीते हैं, सही सोचते हैं, सही संस्कार मिलते हैं, तो वही चीज रिप्रेजेंट होके पूरे की पूरी नेशन में जाती है। So probably for me, a good health is the health which we can inculcate in the smallest unit of the society, and that is a small family. Thank you so much. Thank you all the panelists. You all have really, really spoken about not just physical health, but the importance of mental, emotional health as well, because that has a big, big impact to play on our overall wellness. Now, I would like to ask you all, you know, if you all could really tell us maybe the top five challenges that you all face in your own region as practicing doctors. You know, what are the various you know, people coming to you with various complaints, various ailments. So, if y'all could, because y'all are so experienced, share with us your experience, a day-to-day experience, top five challenges in your own area of work, in your region. Let's start with you again. Thank you, madam. सबसे बड़ी दिक्कतें जैसे हम लोग जब हम लोग बिहार यूपी या ईस्टर्न यूपी में काम करते हैं, तो एक तो जैसे बीमारी के बहुत ही लेट स्टेज में लोग मरीज डॉक्टर्स के पास पहुंचते हैं, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि पैसे की जैसे अभाव रहता है कि किस पैसे में उनका इलाज कैसे किया जाए। और एक आपको अच्छा इलाज के लिए आपको पता है जांच करानी होगी, उसको पैसा देना होगा, उसकी व्यवस्था करनी होगी, तो ये बहुत दिक्कतें आती हैं कि मरीज के पास आपको पता है कि इसकी सीटी स्कैन कराना है, एमआरआई कराना है, या इसको ऐसा लगता है कोई ऐसी डिजीज़ है, तो उसको इस दिक्कत की वो क्या पैसा खर्च करेगा नहीं कर पाएगा, तो ये बहुत दिक्कतें होती है। और आयुष्मान योजना मुझे लगता है कि जो ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने शुरू की है, हमें लगता है कि आज़ाद हिंदुस्तान में इससे बड़ी योजना नहीं है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि जो ऐसे मरीज जो पैसे के अभाव में कभी इलाज नहीं करा सकते थे वो उससे आ जाते हैं, और गरीब मरीज जो उसका बहुत लाभ उठा रहे हैं। हम लोग अपने पेशेंट्स को देखते हैं, जो पेशेंट कभी सोचता भी नहीं था वो आता है और इलाज करके उसको देते हैं, तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी चीज़ है कि जैसे हम लोग जब किसी रूरल एरिया में डॉक्टर्स का जो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो कभी छोटे शहरों में जाते नहीं है, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया बिल्कुल फैमिली डॉक्टर है तो डॉक्टर साहब वहाँ पे अपना चंपारण प्रैक्टिस करने लगे, लेकिन जो बाहर के डॉक्टर्स हैं या जो स्पेशलाइज डॉक्टर हैं वो छोटे शहरों में उनको बहुत दिक्कतें होती हैं, उनकी वाइफ नहीं जाना चाहती हैं, बच्चों का एजुकेशन कैसा होगा, और पूरा गवर्नमेंट मिशनरीज देखिए अभी भी जो आपके गवर्नमेंट सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए सभी लोग लगे हुए हैं, लेकिन अभी भी बहुत अच्छा हम कह नहीं सकते, गवर्नमेंट बहुत कोशिश कर रही है, जैसे डॉक्टर्स को अपॉइंट कर रही है, पैसा भी दे रही है, सैलरी भी दे रही है, लेकिन अभी भी जो अच्छे डॉक्टर्स हैं अच्छे हॉस्पिटल में स्टे करना उनके लिए मुश्किल होता है, क्योंकि वहाँ पे जो लोकल्स लीडर्स होते हैं उनसे भी बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, आपके पास साधन नहीं है, लेकिन अगर कोई सीरियस मरीज आया तो वो तो कहेगा उसके साथ चार लोग उसके साथ ऐसे लड़ाएंगे कि आप तुरंत इलाज करिए, अगर कुछ हो जाता है तो तुरंत आपको ब्लेम करने लगते हैं, आपको जवाब देना पड़ता है, ये बहुत सी ये प्रॉब्लम्स आती हैं। और जैसे कि हम लोगों ने देखा कि जो आपके पास पता है कि पेशेंट ये चीज़ नहीं करा सकता वो ज़रूरी है, तो कई बार बहुत सीमित साधनों में हम लोग काम करते हैं, और हम उन सभी डॉक्टर्स को जो कि छोटे जगहों में काम करते हैं उनको सैल्यूट करते हैं, उनकी वाइफ को भी सैल्यूट करते हैं कि बिना वाइफ के परमिशन के कोई भी छोटी जगहों में नहीं जा सकता, क्योंकि हम लोग भी 2000 से 2005 तक जब ये वैशाली वसुंधरा यहाँ बन रहा था तो उसमें हम लोग गाजियाबाद में प्रैक्टिस करते थे, और हम अपने फादर मदर के लिए वहाँ गए, उन्होंने हॉस्पिटल बनाया, लेकिन जब हॉस्पिटल बनाए आप कहीं लाइसेंसिंग के लिए जाते हो तो गवर्नमेंट मशीनरी आपको इतना परेशान करती है, आपको जैसे लगता है कि जैसे आप ज़बरदस्ती आना चाह रहे हो, और क्यों, और आप बिजली का बिल लेने से लेके कोई भी लाइसेंसिंग के लिए जाते हो तो आपको बहुत ही चक्कर काटने पड़ते हैं,
जो ये बड़ी दिक्कतें होती है इसको गवर्नमेंट को भी समझना चाहिए, इसलिए कोई भी छोटे शहरों में जाने से ही सकता है। और आपको लगता है कि हर लोग जो है आपसे आपसे पैसे की डिमांड करते हैं या बहुत सी दिक्कतें ऐसी आती हैं, फिर भी हम लोगों ने अभी एक चंद्रशेखर जी का हॉस्पिटल था जो 40-42 साल से बंद था, उसको हम शुरू किए हैं। तो वहाँ डॉक्टर्स को लाने के लिए 1952 में आप सोचे होंगे कि चंद्रशेखर जी ने एक सपना देखा कि एक हॉस्पिटल अपने गाँव में इब्राहिम पट्टी में बनाएंगे। वो इतनी अच्छी बिल्डिंग 30-40 एकड़ में हॉस्पिटल तैयार हुआ, लेकिन वो बिल्डिंग तो बनी, 500 बेड के हॉस्पिटल बना, लेकिन वहाँ कोई डॉक्टर्स जाने को तैयार नहीं। तो अभी 2 साल पहले हम मुख्यमंत्री जी ने हम लोग को किया कि आप इसको चलाइए। हम लोग देख रहे हैं डॉक्टर्स को हम किसी बड़े शहर से दुगनी भी उसको पैसा दे रहे हैं, लेकिन वो छोटे शहर के नाते अपनी लाइफ स्टाइल के नाते वो डॉक्टर वहाँ रुकना नहीं चाहता। तो वो डॉक्टर को फैसिलिटी होनी चाहिए, और जो हमें लगता है कि जो मिडिल क्लास के लोग हैं उनके लिए भी कोई हेल्थ कार्ड एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है कि सबको हेल्थ कार्ड बनाना चाहिए। हम लोग भी कभी लोगों के पास हेल्थ कार्ड नहीं होता, अगर हेल्थ कार्ड आपके पास है तो डॉक्टर्स भी इलाज करने में उसको लगता है कि चलो भाई इसके पास पैसा नहीं लग रहा। और हमें लगता है कि जब हम मरीज को कहते हैं कि आपको डिस्चार्ज करना है तो मरीज जब हेल्थ कार्ड से पैसा देना होता है तो उसको लगता है कि साहब एक दिन और रुक जाइए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसका पैसा लगता नहीं। तो कुछ गवर्नमेंट को भी इस तरह की कोई स्कीम्स लानी चाहिए जिसमें कि आप गवर्नमेंट जैसे इनकम टैक्स देते हैं उसमें आप गवर्नमेंट से आप उससे पैसा लीजिए और हेल्थ कार्ड उसका कंपलसरी कर दीजिए, जिससे डॉक्टर्स को भी दिक्कत ना हो, हॉस्पिटल्स को भी दिक्कत ना हो और आप मरीजों को भी दिक्कत ना हो। तो हमें लगता है ये सब चैलेंजेस हम लोग को फेस करते हैं, और लेकिन ये हम लोग रह के और वहाँ जो लोकल पॉलिटिक्स से लेके और जो गवर्नमेंट का ये रहता है इनको भी झेलते हैं। लेकिन मैं उन सबको, हमारे तमाम डॉक्टर, हमारे IMA प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर पीएल गुप्ता साहब बैठे हुए हैं, हम लोग हमेशा DM के पास SP के साथ छोटी छोटी समस्याओं को लेके जाते हैं। आजकल ऐसा फैशन हो गया, एक और प्रॉब्लम बताते हैं कि कोई भी अगर कोई पेशेंट का कोई कुछ प्रॉब्लम हो गई तो वो तुरंत जो है वो कंप्लेन करता है और पैसे की डिमांड करने लगता है। आजकल ये भी फैशन हो गया, ये भी हम लोग को फेस करना होता है। तो ये जो लोग काम कर रहे हैं, जो छोटे छोटे शहरों में काम कर रहे हैं, उन सबको मैं सैल्यूट करना चाहता हूँ कि आप लोग के वजह से वो शहर में आज हेल्थ सिस्टम अच्छा हुआ। थैंक यू। चैलेंजेस तो सब बताए दिए हैं साहब, लेकिन देखिए डॉक्टरों का विल पावर भी स्ट्रॉन्ग है, कोई जरूरी नहीं है कि सब इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। यदि गरीब पेशेंट है और आप चाहते हैं इलाज करना तो पेशेंट ठीक होता है। अपने कहानी कहते हैं हम केवल 50 रुपये ही फीस लेते हैं, छोटा सा हॉस्पिटल है, बरसों से मैं चला रहा हूँ और एवरेज 50-60-70 पैसे ले देते हैं। उसकी जांच वगैरह बहुत कम इसलिए कराते हैं कि हमारा पेशेंट बहुत गरीब होता है, तो गरीब पेशेंट होता है और आयुष्मान भारत भी सबको नहीं रहता है। तो जांच नहीं कराते हुए जरूरी जांच भी कराइए, पेशेंट को ठीक करिए। गरीब पेशेंट का इलाज सबसे डिफिकल्ट है, जो पहला प्रॉब्लम होता है। दूसरा है कि यदि आप पेशेंट से बिहेवियर ठीक नहीं रखते हैं, उसके अटेंडेंट से बिहेवियर आप ठीक नहीं रखते हैं, बातचीत ठीक से नहीं करते हैं, आपको प्रॉब्लम हो सकता है। यदि पेशेंट का अटेंड करे भागो हो कहे कहाँ चले आए हो, इट कुड बी वो आपको रिएक्ट करे और आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, उसको भी आपको ठीक करना। वहाँ जब आए छोटे जो भाई लोग हैं थोड़ा सा वायलेंट हो जाए, वायलेंसी से आपको बचना सेकेंड बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। यदि वायलेंसी से नहीं बचेगा तो बहुत बनना पड़ेगा। तीसरा है मैडम कि आप हॉस्पिटल चलाते हैं, बड़े बड़े अस्पताल चलाते हैं, पेशेंट का जो डेथ हो गया है तो डेथ वाले पेशेंट को चार्ज करते हैं। यदि आप चार्ज देते हैं तो मिनिमम भाई ठीक है 5,000 का था बिल आप 1,000 तक जाइए, आज उसमें भी देने में दिक्कत है तो जाइए जाइए, तो जितना जल्दी उसको हटाइएगा उतने आपको शांति होगी। तो ऐसा हमारे भाई नहीं कर पाए, काफ़ी 9 लाख का बिल है, बड़े बड़े अस्पताल बने हैं नाम नहीं बताएंगे, लेकिन मरते मरते वक्त भी जब मर गए बेचारा पेशेंट उससे उसके अटेंडेंस 10-20 लाख रुपये गया, इसमें भी थोड़ी कम करना होगा और उससे भी बचना होगा।
यहाँ एक से एक विद्वान डॉक्टर हैंडल थे और सब लोग इसमें पांच छह लोग इसे बहुत रेफरल इंस्टीट्यूट के आपको मेहनत करना होगा। तीसरी बात बस एक और बच गया, एक प्रॉब्लम और है कि पेशेंट भी गरीब है तो कोशिश कीजिए कि दवा वैसा लिखे जो मेरा पेशेंट ठीक हो जाए। हम अपना ये नहीं कि उनको ऑब्लाइज करने के लिए उनको ऑब्लाइज करें, पेशेंट को ठीक करने के लिए तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम तो हम फेस करते हैं। वायरस को ना है अपने भाषा पर गरीब पेशेंट को मदद करना है तो आपको लाइफ में सर ने जो कहा है वो 100% सही है। हमें अननेसेसरी मेडिसिन नहीं लिखना चाहिए, हमें अननेसेसरी इन्वेस्टिगेशन नहीं कराना चाहिए। द बेस्ट आर्ट ऑफ मेडिकल प्रैक्टिस इज कि उसकी आप अच्छे तरह से यदि हिस्ट्री लेंगे और उसके सब पुराने पुर्जों को, भले वो अल्टरनेटिव मेडिसिन के डॉक्टर का ही पुर्जा क्यों नहीं हो, क्वैक का ही पुर्जा क्यों नहीं हो, मास्टर भी पहले डॉक्टर हुआ करता था और हजाम तो बहुत पहले से सर्जन था हमारे देश में, उन सबके पुर्जों को यदि पढ़िएगा तो छोटे जगह में प्रैक्टिस करने के लिए जो आर्ट सर ने बताया है आपको फीस पर ध्यान नहीं देना होगा। एक दूसरा ये जानना होगा कि जो लोग छोटे जगह में रहते हैं, जो गांव में रहते हैं, उनकी कुछ क्षेत्रों में तो इम्यूनिटी बहुत अच्छी होती है, लेकिन यदि एवरेज हीमोग्लोबिन इंडिया का 12 ग्राम है तो हमारे नॉर्थ बिहार के गांव में यदि आप देखिएगा तो महिलाओं का एवरेज हीमोग्लोबिन, मैडम अग्री करेंगी, शायद 8 या 9 ग्राम रहता है और उसमें भी लोग सर्जरी करती हैं, हम लोग भी सर्जरी करते हैं, इमरजेंसी सर्जरी भी करते हैं। तो एक प्रॉब्लम तो ये हो गया। दूसरा प्रॉब्लम जो हम लोग फेस करते हैं वो पेट के बीमारी की इतनी प्रॉब्लम है कि हमको लगता है कि अरबों रुपया का हर तरह का मेडिसिन, एलोपैथिक से लेके चूरन बेचने वाले से लेके जो माइक पर जो रिक्शे पर या टेंट लगा के जो आदमी नहीं रहता है वहाँ पर कुछ कुछ लकड़ी हड्डी सब रख रहता है और एक माइक्रोफोन से बचता रहता है, लोग खरीदते रहते हैं। तो पेट के लिए किसी को कब्जियत, किसी को ज़्यादा पैखाना, किसी को खाना खाने के बाद ही पैखाना लगना, 4-5 बार पैखाना लगना, तो हमको लगता है कि अरबों रुपये का अननेसेसरी मेडिसिन पेट के इलाज में भारत की जनता खर्चा करती है। दोष हमेशा गवर्नमेंट जो है सो डॉक्टर पर दे देती है, ना डॉक्टर दवाई का दाम फिक्स करता है, ना डॉक्टर दवा बनाता है, ना डॉक्टर दवा का इजाद जरूर करता है लेकिन पेटेंट तो कोई दूसरा आदमी करता है। चौथी बात जो आपने गांव की कही वो कितनी अच्छी बात संजय जी ने कही कि एक कार्ड होना चाहिए पेशेंट लोग को, आयुष्मान कार्ड बहुत अच्छा है, लेकिन बीपीएल कार्ड क्या था? बीपीएल कार्ड में सारा क्या किया कि एक तरह का रहा कि वो फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन हो रहा है, इंस्टेड ऑफ डूइंग ट्यूबलाइजेशन और वैसेक्टोमी सबका हिस्टेक्टोमी लोग कर देते थे। मैंने उससे कहा था अपने गांव, अपने जिले में और अपने पार्ट में, उसको हमने कहा था कि ये यूट्रस जिहाद है, लोगों को बच्चा नहीं पैदा हो इसके लिए उसका यूट्रस ही निकाल दीजिएगा। कुछ दिन पहले हुआ था, पकड़ पकड़ के सबका वैसेक्टोमी हो जाता था, ट्यूबेक्टोमी हो जाता था और डीएम को प्राइज मिलता था जो जितना ज़्यादा कराता था सो जो भी गवर्नमेंट हो। लेकिन एक तो ये प्रॉब्लम हो गया, दूसरा हमने आपको बताया कुपोषण, नाम तो चंपारण का पूरे संसार में है, चंपारण मीट हाउस हर जगह दिखाई पड़ेगा, चंपारण मीट, चंपारण इज नॉट फेमस बिकॉज ऑफ गांधी जी,
इट इज फेमस फॉर मटन, चंपारण का मटन, लेकिन कुपोषण बहुत है। और जो चौथी बात है, थोड़ा हार्ड हिटिंग बात है मैडम, हमने फील किया है और ये सब लोग फील करेंगे जो हमारे डॉक्टर्स हैं, वो कभी भी हमने अपने फीमेल पेशेंट्स को अपने पुत्र या अपने पति से ब्लड लेते हुए नहीं सुना है। वो कहेंगे नहीं, हम अपने बेटा का ब्लड नहीं लेंगे, अपने पति का ब्लड नहीं लेंगे, लेकिन कभी भी किसी बेटा को नहीं देखेंगे जबरदस्ती ब्लड देते हुए अपने बाप को, अपनी माँ को या अपनी वाइफ को। कितनी बार तो ऐसा हुआ कि इमरजेंसी में यदि मरीज बेहोश है तो लाके भर्ती कर दिया कि मेरा ये मेरे घर में काम करता है, मजदूर है, और जब बिल देने की बात आई या पेशेंट बच गया तो बोलता है कि हम बताएं कि भाई इनको प्रणाम कीजिए, तो आपके लिए भगवान है, ये भगवान भाई तो हमारे बेटा बा, ये क्या कर ले रहे हम कर ले रहे कि रहुआ नौकर बनी हूँ कहीं यहाँ के तरह इलाज करा होता। तो आप देखिए कि कहाँ से कहाँ तक डॉक्टर को ठगने में, डॉक्टर को बुर्बक बनाने में ये चौथा प्रॉब्लम है। और जो पांचवा प्रॉब्लम है वो संजय जी डिस्कस कर चुके हैं, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा। जो सबसे खराब बात है वो है क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट, जो सबसे खराब बात है वो केस मुकदमा, और उसको बोलते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, वो डिफेंसिव प्रैक्टिस के लिए आपको और किट को प्रेरित करता है। और यदि आप जानते हैं कि इसको आप बचा सकते हैं, सांप काटा हुआ है, तभी आप झंझट न हो, थाना वाला आपके यहाँ आके फिर वो समझौता करवाता है, 10,000 अपने लेगा, 10,000 उसको दिलवाएगा। और ये इसके चक्कर में तो नए डॉक्टरों को कभी नहीं पढ़ना चाहिए कि ये काम एक विंडो सिस्टम होना चाहिए, सिंगल विंडो सिस्टम, कि आपको यदि फायर का लाइसेंस लेना है, पानी तो कहीं सप्लाई होता नहीं है किसी भी अस्पताल में, तो PHED का लाइसेंस लेना है, आपको लाइसेंस लेना है प्रदूषण का, किसी भी नगर निगम में आप नहीं देखिएगा कि इंसिनरेटर लगा हुआ है, और 10,000 रुपया आपसे लेगा, और क्या ले जाता है, आपके यहाँ का प्लासेंटा ले जाएगा, क्योंकि इससे हार्मोन बनता है, कभी भी आपका सिरिंज और इंसुलिन और ये सब लेके नहीं जाता है। लेकिन इतना होते हुए भी जो सबसे एक अच्छाई हुई है वो ये हुई है कि लोगों में जागरूकता आई है। अब शायद ही हम लोग रेबीज का पेशेंट देखते हैं, यदि देखते हैं पागल कुत्ता जिसको काटता है तो उसका वीडियो करके हम लोग किसी मेडिकल कॉलेज में भेज देते हैं कि जब स्टूडेंट आए तो उसको दिखाया जाए। टेटनस का पेशेंट का बहुत कम हो गया, नंबर बहुत कम हो गया। इन्फेंट मॉर्टलिटी रेट बहुत कम हो गई, मैटरनल मॉर्टलिटी रेट भी बहुत कम हो गई है। भले उसके लिए आप डॉक्टर को दोषी कहिए कि जबरदस्ती आपका सीजरियन कर दिया जाता है, जबरदस्ती आपका ये कर दिया जाता है, जांच कर दिया जाता है, लेकिन ये जांच भी जरूरी है। ये यदि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इतने पैसे खर्चे किए जाते हैं, दो ही काम करना चाहिए कि जब गवर्नमेंट खरीदे तो उसका MMC करा दे, जैसे ANC एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट होता है, उस तरह मशीनरी का भी कॉन्ट्रैक्ट करा के गवर्नमेंट यदि हॉस्पिटल में करा दे तो 600 से 700 रुपया में CT हो सकता है, 1,000 से 1,200 रुपया में गरीबों का MRI हो सकता है, 200 से 300 रुपया में पूरे ब्लड की जांच हो सकती है। विल पावर होना चाहिए, और ये विल पावर तभी होगा जब आपका साथ होगा, हमारा साथ होगा, और हमको कमजोर नहीं समझा जाएगा, हमको डराया नहीं जाएगा, धमकाया नहीं जाएगा, हमको उसके लिए साधुवाद दिया जाएगा, हमको हम उसके लिए आशीर्वाद दिया जाएगा, और हमको भी उस कमिटी में रखिए, हमारी भी बात सुनिए, क्योंकि आप जितना भी टैक्स देते हैं, हम आई एम प्राउड ऑफ माई डॉक्टर्स कि सबसे ज्यादा वो टैक्स देते हैं, छोटे जगह में काम करते हैं, उनका बाल बच्चा को पढ़ने के लिए अच्छा स्कूल नहीं है, क्वार्टर नहीं मिलता है उन लोग को, उन लोग के घर में भी बिजली बत्ती नहीं है, जनरेटर नहीं है, लेकिन फिर भी वो अपने जीवन का अमूल्य समय, जिस समय उनको अपने वाइफ बच्चों के साथ बिताना चाहिए, वो हॉस्पिटल में बिताते हैं, इससे उनका दूसरा घर हॉस्पिटल है, अपना घर बाद में। थैंक यू डॉक्टर। यस मैम, आई वांट टू टेल मेरी पूरी स्कूलिंग,
दिल्ली में बड़ी बड़ी यहीं से मैंने सफदरजंग से अपना पोस्ट ग्रेजुएशन किया एंड इट्स आफ्टर मैरिज की मैं डॉक्टर संजय के साथ मऊ शिफ्ट हो गई विच इज़ अ रूरल एरिया. मैं आप लोगों को वही जैसे आपने पूछा चैलेंजेस विच यू फेस बीइंग अ डॉक्टर, तो उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं डिस्कस करना चाहती हूँ. फर्स्ट थिंग जो मुझे फेस करनी पड़ी या मुझे लगा जो कि बहुत ज़रूरी है दैट इज़ फॉल्स प्रैक्टिस एंड फॉल्स मिथ्स. मेरे पास एक पेशेंट आई इनिशियल डेज में जब मैं प्रैक्टिस कर रही थी, शी वॉज शोइंग इट टू मी, वो मुझे को दिखा रही थी. हाइपरटेंशन थी, नहीं समझ पाई उनके सीरियसनेस, दवा खानी छोड़ दी तो उनका बच्चा पेट में खत्म हो गया. तो जब बच्चा उनका पेट में खत्म हो गया तो उनका हस्बैंड और उनका फैमिली लेकर उनको मेरे पास आया कि मैडम जल्दी से बच्चा ऑपरेशन करके निकाले नहीं तो शहर में जहर फैल जाएगा. सो आई वॉज लाइक कि ये आपको किसने बोला कि शरीर में जहर फैल जाएगा अगर बच्चे के पेट में? नहीं मैडम, फलाने ऐसे हुआ था और बच्चा मर गया, आपको तुरंत ऑपरेशन से निकालना है. आई टोल्ड देम मैंने जो अपनी पढ़ाई पढ़ी है मुझे पता है मुझे क्या करना है. यू गिव मी सम टाइम, आप मुझे टाइम दीजिए, आई विल गेट इट डिलीवर्ड नॉर्मली. एक तो आपका बेबी वैसे ही पेट में खत्म हो गया, फिर मैं उस पर सिजेरियन कर दी, दूसरा मार क्यों दूं? उन लोगों को समझाने के लिए बिकॉज उसमें टाइम लगता है, लगभग 12 घंटे लगते हैं और 12 घंटे में आप समझ लीजिए लगभग गाँव पूरा इकट्ठा हो गया था मेरे हॉस्पिटल के बाहर बिकॉज मैं नहीं थी अभी वहाँ. तो उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा था और दे वर डेड श्योर कि ये बच्चा अगर इन्होंने ऑपरेशन करके नहीं निकाला तो ये लेडी मर जाएगी. सो दैट वॉज द फर्स्ट थिंग विच रियली हिट मी हार्ड ओवर देयर कि इतनी अनअवेयरनेस है कि लोगों को ये नहीं पता है कि कौन सी चीज़ का किस तरह का इलाज कितना सही है. एनी हाउ शी डिलीवर्ड नॉर्मली और उसके बाद उसके कई बच्चे हुए सब मेरे पास हुए. सेकेंड थिंग विच आई फील विच वॉज वेरी रॉन्ग बिकॉज आई एम अ फीमेल एंड आई टेक केयर ऑफ गायनी पार्ट आई एम टेलिंग यू. सेकेंड, धात की बीमारी, मेरे ख्याल से ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि बहुत अलग मैं बोल रही हूँ. धात की बीमारी हर औरत को कि बच्चेदानी से धात है रही या पानी गिर रहा है. 25 साल से लेके 23 साल की औरतों की भी बच्चेदानी निकाल दी गई थी बिकॉज धात की बीमारी है. तो धात की बीमारी से उनका नोशन ये होता है कि हमें कैंसर हो जाएगा. और ये बहुत ज्यादा है रूरल एरिया में और जैसा सर ने बताया और इसमें कोई गलत नहीं है, कार्ड्स के थ्रू मेरे ख्याल से शहर गांव गांव के लोगों की औरतों की बच्चेदानी निकल चुकी है, चाहे उनकी उम्र 25 साल हो चाहे उनकी उम्र 40 साल हो. तो ये एक अवेयरनेस वाली चीज जो है बहुत ही परेशानी का कारण है, जो एक चैलेंज है जिसमें मेरे पास अगर कोई फीमेल आती है मैं उसको बताना और समझाना ये मेरी जिम्मेवारी है. इवन इफ शी कम, मेरे ख्याल से डॉक्टर पीएल गुप्ता सर हमारे यहाँ के बहुत रेनाउंड सर्जन है, सर उनके पास भी बहुत सी लेडीज जाती ही होंगी कि धात गिर रही है बच्चेदानी निकाल दीजिए. सो ये सर का ओनस है, मेरा ओनस है और मुझे मालूम है सर विल बी डेफिनेटली डूइंग इट कि उनको ये बताते कि भाई आपको कैंसर डिटेक्ट करने के लिए कई स्क्रीनिंग टेस्ट हैं जिसके बाद ये पता चलता है कि कैंसर है, क्यों आप बच्चेदानी निकालने की बात कर रही हैं. दूसरी चीज जो कि the challenge which I fought there is a quackery. Uska bhi main aapko ek kisa bata quackery. Quackery. Okay. Sometimes plus or minus ye hai, iski ye bahut bada topic hai, isme main baat nahi karna chahti, lekin jis cheez ne mujhe in fact I complained to the CMO also about that. Ek lady thi, she was pregnant, unko bachcha hua tha lekin unka bachcha tube mein phansa tha jisko hum ectopic kehte hain. Main jaise bachche dani mein ectopic pregnancy thi us patient ki. She showed to a gynecologist. मऊ में उन्होंने गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाया, उन्होंने तुरंत उसको बताया कि भाई आपका ट्यूब में बच्चा फंसा है, ऑपरेट करके ट्यूब निकालनी पड़ेगी नहीं तो जान को खतरा हो जाएगा. जी वेंट होम, वहाँ जाने के बाद फिर उसने कहीं कुछ दिखाया विखाया उस लेडी को, उस पेशेंट को जिस डॉक्टर ने देखा था उन्होंने मेरे पास भेजा. 6 महीने बाद वो मेरे पास आई एंड शी सेड कि डॉक्टर साहब मेरा ऑपरेशन हुआ था और ऑपरेशन की वजह से मुझे महीना नहीं आ रहा है. सो कि ठीक है मैं देख ले रही हूँ कहीं कोई और परेशानी सिवियर रही में वगैरह कुछ नहीं हुआ. आई ट्राइड टू एग्जामिन हर, सर मुझे नजर आया कि उसकी बच्चेदानी निकाल दी गई. जिस महिला की 27 साल की उम्र में सिर्फ ट्यूब में प्रेगनेंसी थी उसकी बच्चेदानी एक जहाँ भी कहीं उन्होंने समझा क्वैकरी या कहाँ गए बच्चेदानी निकाल दी उसकी. उस दूसरे डॉक्टर ने मेरे पास ये बोला कि जाओ जाके देखो अगर तुम्हारी अंडेदानी है तो मैडम तुम्हारा बच्चा जैसे बिकॉज आई एम एन आईवीएफ स्पेशलिस्ट तो वो यूट्रस ट्रांसप्लांट कर देगी कहीं से लेके और तुम्हारी बच्चेदानी लग जाएगी. व्हेन आई एग्जामिन्ड हर सर, उसका ना ही सिर्फ बच्चेदानी, यूट्रस, उसकी दोनों ओवरीज, ट्यूब्स सब निकाल दी गई थी. ओह माय गॉड,
एवरीथिंग वाज आउट द लेडी हु वाज एट 27 बिकेम पोस्ट मेनोपॉजल क्योंकि सब उसका निकाल दिया गया था कोई बच्चा नहीं उसका वो सिर्फ जिसकी एक ट्यूब में एक टॉपिक था जो कि कितने बच्चे पैदा कर सकती थी अभी अपनी लाइफ शुरू कर सकती थी नाउ हर लाइफ हैड कम टू डेड एंड एट 25 शी बिकेम पोस्ट मेनोपॉजल एंड देन शी विल हैव टू गो थ्रू एवरीथिंग एल्स अनफॉर्चुनेटली आई ट्राइड कि वो आए मेरे पास कि कम से कम उसको शुरू कर सके थेरेपी शी डिडंट कम सो दिस इज द सेकंड बिग चैलेंज व्हिच वी फेस आप अगर कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ऐसा ना कीजिए औरतों के साथ कि उनकी जिंदगी खत्म हो जाए तीसरी चीज विच आई फेस इज ट्रेन्ड स्टाफ आई थिंक ऑल ऑफ अस ट्रेन्ड स्टाफ जब स्टाफ की बात होती है तो बहुत बार हम लोगों को खुद बड़ी मेहनत करनी पड़ती है उनको ट्रेन करने के लिए सो ट्रेन्ड स्टाफ के साथ अच्छे स्टाफ को रोकना मेरे ख्याल से ये हर जगह की प्रॉब्लम है ये हर जगह रिटेंशन ऑफ द ट्रेन्ड स्टाफ पहले तो ट्रेन करना और फिर ट्रेन्ड स्टाफ को रोकना विद द ट्रेन्ड स्टाफ छोटी जगह में एक बड़े हॉस्पिटल को चलाना या इवन सर का भी या कोई भी हॉस्पिटल को चलाना जिसमें आप प्रॉपर नॉर्म्स के साथ उनको सारी चीजें दे सके मैम इट्स अ वेरी बिग चैलेंज इट्स अ बिग चैलेंज एंड फोर्थ थिंग इज जैसे डॉक्टर साहब ने कहा आयुष्मान के अलावा भी लोगों को अवेयर करना कि क्यों नहीं हेल्थ कार्ड बनाते हैं इंडिया में हिंदुस्तान में यहाँ मेट्रो में क्या है आप सबने हेल्थ कार्ड बनाया हुआ है कोई भी अपोलो में ना कहीं भी जाके आराम से इलाज करा लेता है बहुत से ऐसे इलाज हैं जो कि आपके आयुष्मान में नहीं है ना अनफॉर्चुनेटली फीमेल्स के लिए सिर्फ बच्चेदानी निकालने का ऑपरेशन आयुष्मान में सरकार ने प्राइवेट में दिया हुआ है नहीं तो कोई और ऑपरेशन ऐसे नहीं दिया हुआ है जिसको कि हम कर सकें तो डिलीवरी सिजेरियन सब गवर्नमेंट में है जो कि हो नहीं पाते हैं गवर्नमेंट मशीनरी कैसे काम करती है तो आई रियली अर्ज कि ऑल ऑफ अस शुड टेल दिस पेशेंट कि आप क्यों नहीं अपना हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड बनवा लेते हैं 500 रुपये 1000 रुपये पर मंथ का होता है जिसके अंदर आपको एक अच्छा अमाउंट मिलता है आप कहीं भी जाके अपना इलाज करा सकते हैं सो दीज आर फ्यू थिंग्स एंड द टीम वर्क के लिए भी जो है बहुत चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ते हैं बहुत बार जब आप किसी को बताते सिखाते हैं तो सीखने के साथ साथ वो किस दिमाग के लेवल पे काम करता है वो भी बहुत मैनेज करने वाली चीजें हैं आपको लोग बहुत अच्छे से मिल जाएंगे बड़ी जगहों में इवन इन टू टियर सिटी यू विल गेट स्टाफ बट गेटिंग अ गुड स्टाफ ट्रेनिंग देम एंड लिटरली वर्किंग इन अ 3-tier सिटी ट्राइंग टू गिव एवरीथिंग विच इज लॉजिकली राइट एंड विद द गाइडलाइंस इज अ चैलेंज एंड दैट व्हाट वी ऑल डू एंड वी रियली डू गुड जस्टिस टू आवर एंड आई एम रियली प्राउड ऑफ दैट थैंक यू सो मच ऑन दैट नोट this has been a very very inspiring and insightful session I'm sure we all will agree I think we will take away some 4-5 main points one is awareness please be aware and read and talk to your doctors have faith in your doctors I think that is very important and wellness is extremely crucial it has to be integrated not in silos I'm only physically fit but mentally absent so that will not work On that note, thank you so much for talking to us. Thank you, panelists. It's been such a great pleasure. Thank you, audience. With this, we close. Thank you.